गुड मॉर्निंग लिसनर्स, टुडे वी विल स्टार्ट अवर टॉपिक फ्रॉम लेसन लाइफ प्रोसेस। दिस इज द लेसन 6 ऑफ बायोलॉजी पोर्शन। व्हाट इज लाइफ प्रोसेस? दिस इज द प्रोसेस ऑफ लाइफ। इन दिस लेसन वी विल डिस्कस दैट व्हिच आर द सिस्टम्स रिस्पॉन्सिबल for the process of life. In this lesson we will learn many systems of our body. For first of all, you should know that how many systems are found in our body. हमारे शरीर में कितने सिस्टम पाए जाते हैं, ये चीज आप जानने की कोशिश करें। इसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे हम। नेक्स्ट, इस टॉपिक का सबसे पहला जो हमारे पास पॉइंट आता है दैट इज न्यूट्रिशन। व्हाट इज न्यूट्रिशन? न्यूट्रिशन इज इनटेक एंड यूटिलाइजेशन ऑफ फूड। नॉट ओनली इनटेक, when we utilize the food to get energy, we thought that our nutrition has been completed. Till we do not obtain energy, nutrition is not completed. So in nutrition both things are necessary, that is intake of food and its utilization. On the basis of nutrition, we can divide the organisms into two categories. That is autotrophs and heterotrophs. Autotrophs के अंदर जो nutrition होता है, that is autotrophic. Autotrophic type of nutrition. Heterotrophs के अंदर जो nutrition होता है that is heterotrophic type of nutrition. Let us start from autotrophic nutrition. What is autotrophic nutrition? Autotrophic nutrition is that nutrition in which organism prepare its own food without taking the help of others. Own food without help of others. This is known as autotrophic type of nutrition. Heterotrophic type of nutrition जो होता है, heterotrophic type of nutrition के अंदर organism has need, they have needed of others for food. That is known as heterotrophic type of nutrition. Let's discuss autotrophic type of nutrition in detail. Autotrophic nutrition. I have told you that autotrophic nutrition is that nutrition in which organism obtain, prepare its own food without taking the help of others. और इस कैटेगरी के अंदर सभी ग्रीन प्लांट्स इसका एग्जांपल है। सारे के सारे ग्रीन प्लांट्स जो है autotrophic type of nutrition की कैटेगरी में आते हैं। और इसका जो प्रोसेस है खाना बनाने का, आपने बहुत छोटी क्लासेस में एक वर्ड पढ़ा होगा, व्हाट इज फोटोसिंथेसिस।
photosynthesis. This is the difference between lower classes and this higher class, that we have started to definition of photosynthesis in class 3rd, 4th. Or what is photosynthesis? It is the method of preparation of food by the green plants from natural resources, that is known as photosynthesis. So what are natural resources? That is sunlight, water and carbon dioxide. These are the natural resources from which plants, autotrophs, prepares their food. जानने की बात ये है कि अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे इस क्लास के अंदर कि इन चीजों का यूज प्लांट्स कैसे करते हैं, और इनका यूज समझने से पहले वी शुड नो दैट वेयर प्लांट्स प्रिपेयर देयर फूड. वी नो वेरी वेल दैट प्लांट्स प्रिपेयर देयर फूड इन लीव्स. और लीव्स के अंदर फूड बनाने की प्रक्रिया, दैट इज आल्सो कंप्लीटेड और एक्सप्लेन्ड बाय द सीएसई. आपने प्लांट सेल के बारे में पढ़ा होगा. प्लांट सेल के अंदर एक ऑर्गेनल होता है क्लोरोप्लास्ट. क्लोरोप्लास्ट, दिस क्लोरोप्लास्ट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रिपरेशन ऑफ फूड. एंड व्हाट इज द लोकेशन ऑफ दिस क्लोरोप्लास्ट? इफ वी मेक द सीएस ऑफ लीफ, लीफ के सीएस के अंदर सबसे ऊपर अपर सरफेस के ऊपर एपिडर्मिस, प्लेसाइड सेल्स, we are going to discuss that what is the location of chloroplast. Chloroplast is located in plasticine cells of the leaf, and there are somewhat important things of the plant and also location of the stomata. These all things are very necessary to know that this is the side, which is very important us to know, that is upper epidermis. This is chloroplast. This is air space, and these are guard cells. गार्ड सेल्स, और गार्ड सेल्स को घेर के रखती है दैट इज स्टोमेटा. तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट अस टू नो द स्ट्रक्चर ऑफ लीफ. दिस इज द ओरिजिनल क्लोरोप्लास्ट व्हिच इज वेरी नेसेसरी टू नो. तो इसको समझने के लिए हमें समझना होगा द स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोप्लास्ट. मैं आपको बताना चाहूंगा कि दिस इज द विड्थ ऑफ प्लांट. प्लांट का जो लीफ है उसकी मोटाई का स्ट्रक्चर है आपके सामने, और उसकी इस मोटाई के अंदर ये चीजें, और उसके अंदर दिस इज द क्लोरोप्लास्ट व्हिच इज द साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस. तो
to know the structure of chloroplast, what is chloroplast? This is the double membrane bounded structure. These are two membranes known as outer membrane and inner membrane. This is outer membrane, this is inner membrane. This complete one is grana, this single one is thylakoid, and this is stoma. This is the structure of chloroplast. So this is the site where photosynthesis takes place. Now we will discuss about the mechanism of photosynthesis. Mechanism of photosynthesis. Photosynthesis का mechanism दो steps में complete होता है. First step, light reaction. Second step, dark reaction. What is the light reaction? Light reaction is that reaction which completes emergence of light. Dark reaction, this completes in absence of light. There is no need of light to complete this reaction. जो light reaction है, this completes in granum for thylakoid portion of chloroplast. This dark reaction, this completes in stroma or matrix portion of the chloroplast. These are not very simple reactions. To know the light reaction, this light reaction has four steps. In first step, एक चीज जानने की कोशिश करें. I have told you already that process of photosynthesis complete in presence of water, sunlight and carbon dioxide. Now what is the use of water, sunlight and carbon dioxide in plants? On first steps, ADP, adenosine diphosphate. It absorbs the sunlight in form of photon. What is photon? Photon is a unit of energy. It is the unit in which sunlight comes on the ground, that is in process of पैकेट्स. छोटे छोटे पैकेट होते हैं एनर्जी के, उस फॉर्म में एनर्जी जो है अर्थ के ऊपर आती है फोटोन की फॉर्म में. ये एडीपी का एक मॉलिक्यूल एक फोटोन को एब्जॉर्ब करके बना देगा एटीपी, दैट इज एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट. एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, दिस इज द यूज ऑफ सनलाइट. फर्स्ट यूज. सेकेंड यूज ऑफ सनलाइट, वॉटर. क्या होता है फोटोसिंथेसिस के लिए? वॉटर की भी जरूरत होती है, सनलाइट की जरूरत होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत होती है. तो वॉटर का हो जाता है फोटोलिसिस. फोटोलिसिस, व्हाट इज फोटोलिसिस?
What is photolysis? Photolysis is the breakdown of water molecule into the hydrogen ion and hydroxide and ion. पानी टूट जाता है लाइट की प्रेजेंस में, दैट इज नोन एज फोटोलिसिस। और इसको समझने के लिए कम से कम हमने चार मॉलिक्यूल पानी के जो है सनलाइट की प्रेजेंस में तोड़े, उससे चार हाइड्रोजन आयन और चार हाइड्रोक्साइड एनायन बन जाते हैं। फिर क्या होता है, ये हाइड्रोजन आयन इस स्टेप के दो सब पार्ट्स, दिस हाइड्रोजन आयन, these are four hydrogen ions and these four hydrogen ions join to form, this is hydrogen and this is hydrogen, this makes two hydrogen molecules. Second step, compression, these hydroxide and ions, these also compresses, इनका हो जाता है कंप्रेशन। कंप्रेशन मींस जोड़ जाना, सिकुड़ जाना, और कंप्रेस होके दिस बिकम्स, दिस इज H2O, दिस इज H2O, 2H2O, दो बटे पानी। ध्यान से सुनना मेरी बात, पानी टूटा, चार मॉलिक्यूल पानी के टूटे, दो मॉलिक्यूल पानी बन गया, पानी टूटा पानी बना, और साथ में O एंड O, दिस इज ऑक्सीजन, दिस इज द ऑक्सीजन वी यूज फॉर रेस्पिरेशन, और वी नोट और एवरी ऑर्गेनिज्म विच रेस्पायर इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, दिस इज द ऑक्सीजन यूटिलाइज्ड बाय देम। इस रिएक्शन से दो चीजें हमारे सामने आई, पहली चीज ऑक्सीजन इज रिलीज्ड बाय द प्लांट, ये हमारे लिए जीवनदायी गैस है जो पौधे छोड़ते हैं। इससे पहले हमने कभी ना ही ये चीज प्रयोग करने की कोशिश की, सुना है सिर्फ कि पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं, लेकिन इस तरह से हम क्या पढ़ रहे हैं कि पौधे इस प्रोसेस से ऑक्सीजन छोड़ते हैं। दूसरा, जो ऑक्सीजन छोड़ते हैं प्लांट्स, वो किसके कारण छोड़ते हैं, वाटर के कारण। हम पौधे को पानी देते हैं, पानी से वो अपना खाना बनाते हैं, बल्कि अपना नहीं हमारा भी, हर जीव का खाना प्लांट्स बनाते हैं, और जीवनदायी ऑक्सीजन हमें प्रोवाइड करते हैं। ये दूसरी रिएक्शन लाइट रिएक्शन की जो फोटोलिसिस है, ये इस चीज को प्रूव करती है। थर्ड स्टेप, NADP, निकोटिनेट एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट, ये क्या करेगा, जो हाइड्रोजन बनी थी यहां पे, अगर दो हाइड्रोजन बने तो दो NADP के मॉलिक्यूल दो हाइड्रोजन को एब्जॉर्ब करके बना देंगे 2NADPH2। और एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि लाइट रिएक्शन के जो प्रोडक्ट है, दे विल वर्क एज ए रिएक्टेंट ऑफ डार्क रिएक्शन। डार्क रिएक्शन के जो प्रोडक्ट है, दैट इज द फूड ऑफ प्लांट्स, एंड जो साइड प्रोडक्ट है, दे विल वर्क एज ए रिएक्टेंट ऑफ लाइट रिएक्शन। मींस प्लांट्स के अंदर ही चीजें बनती हैं और अंदर ही यूज होती हैं, हर जीव का खाना बनता है, और इस तरह से कंटिन्यूअसली ये प्रोसेस थ्रू आउट चलता रहता है। दिस इज अ कंप्लीशन ऑफ आवर लाइट रिएक्शन। देन सेकंड स्टेप, दैट इज डार्क रिएक्शन। सेकेंड स्टेप डार्क रिएक्शन। आई हैव टोल्ड यू व्हाट इज डार्क रिएक्शन, विच कंप्लीट्स इन एब्सेंस ऑफ लाइट, दैट इज डार्क रिएक्शन। अब लाइट रिएक्शन में क्या क्या चीजें बनी थी, NADPH2,
एटीपी एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट वॉटर एंड दिस थिंग कार्बन डाइऑक्साइड दिस इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम एनवायरमेंट। ये कार्बन डाइऑक्साइड पौधे एनवायरमेंट से लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड कहां से एंटर करती है पौधे के अंदर वो बात भी इस टॉपिक के एंड में हम डिस्कस करेंगे और इससे बनेगा ग्लूकोज एडीपी एनएडीपी एंड देखिए एटीपी कैसे बना था हमने लिया था लाइट रिएक्शन में एडीपी ने ये फोटोन एनर्जी जो है ये एब्जॉर्ब करी थी सन से अब वो एनर्जी फोटोन इस रिएक्शन को कंप्लीट करवाने के बाद वो एनर्जी यूज हो गई वापस एडीपी बन गया। इसी तरह से पानी बनने के लिए हाइड्रोजन यूज हो गया है कार्बन डाइऑक्साइड इससे जो है ग्लूकोज बन गया है दिस इज ग्लूकोज विच इज कंप्लीट फूड ऑफ प्लांट एंड ईच एंड एवरी ऑर्गेनिज्म फाउंड ऑन द अर्थ दिस इज द कंप्लीट मैकेनिज्म ऑफ फोटोसिंथेसिस। ओके आई होप दैट यू विल लर्न वेरी वेल इफ यू हैव एनी डिफिकल्टी इन दिस टॉपिक डिस्कस विद मी एनी टाइम एनी वे बाय डायरेक्ट कॉलिंग और एट स्कूल। ओके थैंक यू।